बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZA ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक टोयोटा ग्रैंडी गाड़ी पर है। 1800 सीसी ऑटोमेटिक गाड़ी है। अच्छा, एक चीज़ मैं ज़रा क्लियर कर दूं कि मेरी वीडियो ख़ास तौर पर उन दोस्तों के लिए होती है कि जिन्हें गाड़ी के बारे में बहुत ज़्यादा कोई इल्म नहीं होता चीज़ों के बारे में, जैसा कि कूलेंट हो गया, गियर ऑयल चेक करने का तरीका, कोई किसी तरह की आवाज़ आ रही है तो वो किस चीज़ की होगी। ठीक है, जो दोस्त एक्सपर्ट हैं उन्हें तो हर चीज़ का पता चल जाता है कि किस चीज़ की आवाज़ है, कौन सी चीज़ तब्दील होगी, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता होता, मेरी वीडियो ख़ास तौर पर उन दोस्तों के लिए होती है। इस गाड़ी के अंदर अब मसला ये था कि जब इस गाड़ी को जनाब ब्रेक लगाते थे, एक तो रगड़ की आवाज़ आती थी, दूसरा जो है जनाब ये देखें कि इस गाड़ी का जो ब्रेक फ्लूइड यानी ब्रेक ऑयल का लेवल है, ये देखें, ये इसके दो लेवल हैं, मैक्सिमम और मिनिमम। इसका जो है वो ब्रेक फ्लूइड यानी ब्रेक ऑयल का लेवल ये बिल्कुल मिनिमम से भी नीचे या मिनिमम के करीब है। ये देखें, इसके बिल्कुल करीब है तकरीबन, जबकि इसका ब्रेक ऑयल जो है वो ऊपर मैक्सिमम तक होना चाहिए। यहाँ पर जो है ये लेवल, अगर आपको ये चीज़ नज़र आ रही है, यहाँ पर होना चाहिए इसका ब्रेक ऑयल का लेवल। तो इस गाड़ी को जो है वो भाई को हमने रिकमेंड किया है कि भाई इस गाड़ी का ब्रेक सिस्टम चेक होगा, यानी ब्रेक सर्विस होगी फ्रंट वाली, क्योंकि हमने पीछे वाले व्हील्स को नज़र मारी थी तो वो बिल्कुल ठीक थे, फ्रंट वाले व्हील्स के अंदर मसला था। तो हमने इसके फ्रंट वाले व्हील्स खोले हैं, तो ये चीज़ ज़रा मैं आपको चेक करवा दूँ। ये चेक करें, ये होते हैं गाड़ी के रूटर, जिनको हम तवे भी कहते हैं, अक्सर लोग इसको प्लेट्स भी बोलते हैं। ठीक है, इनके ऊपर आप लाइनिंग देख रहे हैं। दूसरा जो है ये देखें, इसके ब्रेक पैड की गेज जो है यहाँ पर ये देखें, इसकी थिकनेस बिल्कुल ख़त्म हो चुके हुए हैं। शायद ही है कि 1/2 mm के करीब इसके ऊपर मटेरियल बचा हो। अब आवाज़ किस चीज़ की थी, वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। दूसरा जो है ये देखें, ये इसके ऊपर एक पारा बना हुआ है, एक सुरमा टाइप कोई चीज़ है। अब ये किसी चीज़ की रगड़ की जो है वो ये बना हुआ है कि कोई लोहा जो है वो रगड़ रहा है, तो वो किस चीज़ का है वो भी मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ। इन रूटर्स को जो है, ये जो प्लेट्स हैं, इनको खोल के। अच्छा, ये वाली जो लेफ़्ट साइड है, लेफ़्ट फ्रंट की हम बात कर रहे हैं, ये देखें, इसका जो है वो काम ज़्यादा ख़राब हुआ। ये देखें, इसका रूटर ज़्यादा ख़राब है। और इसके ये देखें, ये ब्रेक पैड ज़रा चेक करें, ये इसकी आउटर साइड का ये ब्रेक पैड है ये वाला, और दूसरा जो है वो इनर साइड का है, ये आउटर का है। ठीक है, इसके ऊपर ये देखें एक निशान आया हुआ है, बाकायदा पता चल रहा है कि लोहे के साथ लोहा रगड़ चुका है। यहाँ पर ये वाला निशान जो है वो ब्रेक पैड जो आपको दिखाया है घिसा हुआ, वो इसके साथ रगड़ता था जब आप ब्रेक लगाते थे, जो आवाज़ आती थी। अब इसके रूटर जो हैं, इसके प्लेट्स, उनको हमने खोल लिया है। तो ये चेक करें, ये वाला जो है लेफ़्ट है, ठीक है, लेफ़्ट साइड का, इसके ब्रेक पैड्स ये वाले हैं, ये इसके नीचे वाला है, इस साइड पे जो लगता है ब्रेक लगाता है, गाड़ी को रोकता है, और ये वाला इसके ऊपर वाला है। ये वाला निशान इस जगह पे इसने छोड़ा हुआ है, क्योंकि ये ब्रेक पैड जो हैं वो बिल्कुल घिस चुके हुए थे। नए किस तरह के होते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला रूटर जनाब राइट साइड का है, ये इसकी अपर साइड है, यानी बाहर वाली साइड है, ये इसका निशान है। लेकिन इसकी जो इनर साइड है राइट वाले की, वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका हुआ। ये देखें, इसकी कंडीशन चेक करें, वो जो आपको एक सुरमा टाइप और एक ब्रादा सा नज़र आ रहा था, एक घिसाव लोहे का, वो इस चीज़ का था। ये वाला जो है इसके ऊपर कुछ ना कुछ मटेरियल बचा हुआ है, लेकिन ये वाला बिल्कुल ख़राब हो गया है। यानी जब हम ब्रेक लगाते थे तो ये लोहे के साथ लोहा रगड़ता था। इसके ऊपर से जो एक ब्रेक मटेरियल होता है, उसको आप लेदर कह लें सादा अल्फाज में, जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका हुआ था, जिसकी वजह से गाड़ी की ब्रेक भी प्रॉपर नहीं लग रही थी, आवाज़ भी आ रही थी, और गाड़ी का ब्रेक फ्लूइड यानी गाड़ी का ब्रेक ऑयल का लेवल भी कम था। अब देखें, इसकी ये थिकनेस देखें, इसकी मोटाई इसकी कम है और इसकी जो है वो ज़्यादा है, ये बिल्कुल बारीक रह गया है, लेकिन यहाँ पर फिर भी ये कुछ ना कुछ मोटा है। अब इसमें जो है वो होता क्या है, मैं आपको ज़रा ये चीज़ एक दिखाता हूँ कि क्या ये हमें चेंज करने पड़ेंगे या ये रिपेयर हो जाएंगे। अब ये देखें, यहाँ पर मैन्युफैक्चर ने एक निशान दिया हुआ, ये आपको कट नज़र आ रहा होगा इस रूटर के ऊपर, प्लेट के ऊपर। ये चेक करें, अगर हम यहाँ से चेक करें तो जनाब ये देखें, इसकी गेज कुछ ना कुछ है, जबकि इस साइड की जो है ये देखें बिल्कुल कॉपी का जैसे एक वर्क होता है उतना बारीक रह गया है। अगर आप सही पूछें तो ये रूटर तब्दील होने चाहिए थे, लेकिन जो है वो भाई ने इनकी स्किमिंग करवा दी है, यानी इनको खरादिए के पास ले जाके इसकी फेसिंग करवा दी है।
क्योंकि भाई कह रहे थे कि यार हमारी गाड़ी की ड्राइव जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, ड्राइव पूरी पूरी सी है, इसलिए जो है वो हम इसको जो है वो 5-7 हज़ार 10 हज़ार चला लेते हैं, उसके बाद जो है इसके रूटर्स तब्दील करेंगे। जबकि हमने भाई से कहा था कि भाई इनको तब्दील कर लें तो बेहतर है, क्योंकि गाड़ी ऑटोमेटिक है, 1800 सीसी है, तो इसलिए जो है वो इनको तब्दील करना ज़्यादा बेहतर है, ना कि आप इनको जो है वो फेसिंग करवाएं। खैर उन्होंने जो है वो ब्रेक पैड, ये भाई जो हैं ये बिल्कुल जेन्युइन लेके आए हैं, ये वाले होते हैं इसके जेन्युइन ब्रेक पैड जो होते हैं, ठीक है। इनकी मोटाई आप देख लें और पहले वालों की आपने देख ली थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ यही काम किया है कि इसके फ्रंट वाले ब्रेक पैड्स तब्दील किए हैं और खैर रूटर जो हैं उनको फेसिंग करवा के लगा दिया है। और इसका ब्रेक फ्लूइड का ये लेवल आप चेक कर सकते हैं कि ये बिल्कुल मैक्सिमम के करीब आ गया है। बिल्कुल मैक्सिमम पर क्यों नहीं आया, क्योंकि इसके रूटर जो हैं वो जनाब बारीक रह चुके हुए हैं, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत ये डाउन रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट हो गई है, आवाज़ ख़त्म हो गई है और ब्रेक बिल्कुल सेट हो गई है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।